ଲାଗି ରହିବ ବର୍ଷା ସୃଷ୍ଟି ହେବ ଘୂର୍ଣ୍ଣିବଳୟ ନିର୍ଧୁମ ଛଚିବ ବର୍ଷା ଏହି ଜିଲ୍ଲାବାସୀ ହେବେ କଲବଲ ହୋଇଯାନ୍ତୁ ସତର୍କ ଆସୁଛି ବଡ଼ ବର୍ଷା राज्य लगी रही वर्षार प्रकोप निर्धूम छचिबारे लगी वर्षा तांडव रे अनेक जिलावासी होउछंती हंतसंत हेले आगो आहुरी बढ़िबो वर्षा परिमाण आसंता 2 दिन मध्य राज्यर विभिन्न स्थान रे हेबो प्रबल वर्षा मुख्यतः मौसुमी ट्रफ वायु चलाचल रे तारतम्य हेतु वर्षा जारी रहिबो बोली पाणीपाग केन्द्र पक्षरु कहुଯାଇଛି। गुरुवार कटक जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा आदि जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा आशंका रही बेले अनुगुल खोर्धा पुरी नयगढ़ बौद्ध सोनपुर ढेंकानाल कंधमाल बलांगीर और बौद्ध में प्रबल वर्षा हेबो बोली पाणीपाग केन्द्र आकलन करिछि। राज्य उपरे सक्रिय थिबा 3टी पाणीपाग नियम को नहीं जारी रही वर्षा यासह पूर्व मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ पाखापाखि एक घूर्णिबलय सृष्टि होइछि फल राज्य में 4 दिन प्रबल अति प्रबल वर्षार पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग। तेबे ओडिशार विभिन्न अंचल में आसंता 30 तारिख पर्यंत वर्षा हेबा नै संभावना रही। ब्यूरो रिपोर्ट निरपेक्ष न्यूज।